नमस्कार दोस्तों, खर्राटे लेना क्या किसी बीमारी का लक्षण हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है। खर्राटे बहुत सारे कारणों की वजह से आ सकते हैं, पर ज़्यादातर केसेस में खर्राटे स्लीप एपनिया के कारण आते हैं। अब स्लीप एपनिया क्या होता है? जब हम सांस लेते हैं तो हवा ऑक्सीजन के साथ हमारे मुंह और नाक के थ्रू अंदर जाती है, ट्रेकिया से होते हुए हमारे लंग्स में जाती है, जहां ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है। ऑक्सीजन हमारे ब्लड में चले जाती है और वहां से कार्बन डाइऑक्साइड वापस से हमारे लंग्स में आ जाती है, जो ट्रेकिया, नोज और माउथ के थ्रू बाहर निकल जाती है। जब हम सोते हैं तो कुछ केसेस में हमारे नेक की मसल्स या हमारे जीभ और सॉफ्ट पैलेट की मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं और इस कॉमन पैसेज को नैरो कर देती हैं, जिसकी वजह से जो एयर का पैसेज है उसमें रुकावट आती है और एक साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसे हम खर्राटे आना या स्नोरिंग कहते हैं। अब क्या ये जो पैसेज नैरो हो रहा है ये हमारे लिए खतरनाक है? जी हाँ दोस्तों, ये जो पैसेज नैरो हो रहा है इसकी वजह से जो ऑक्सीजन हवा के साथ हमारे ब्लड में जानी थी उसकी मात्रा कम हो जाती है। अब क्योंकि हमारे शरीर में कम ऑक्सीजन जा रही है तो हमारे शरीर के बाकी अंगों को भी कम ऑक्सीजन मिलती है, जिसकी वजह से हमारे शरीर के काफ़ी अंगों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ता है, जिसकी वजह से हार्ट प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, हमारा बीपी बढ़ सकता है, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो खर्राटे आपको बता रहे हैं कि आपके एयर पैसेज में कोई रुकावट आ रही है। ये किस कारण की वजह से है, इस कारण को आपको ठीक कराना चाहिए, इसका डायग्नोस करना चाहिए कि जो खर्राटे आ रहे हैं उसका कारण कहीं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया या फिर आपके जो मसल्स हैं उनकी कम टोनिसिटी तो नहीं है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि जो खर्राटे आ रहे हैं ये नॉर्मल खर्राटे हैं या फिर ये स्लीप एपनिया के खर्राटे हैं? जो नॉर्मल खर्राटे होते हैं उसमें कोई पॉज या कोई ब्रेक नहीं होता है, लेकिन जब ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होता है तो तब जो खर्राटे होते हैं उनमें एक ऐसा समय आता है जहां ब्रीदिंग बिल्कुल रुक जाती है या एक पॉज आता है। 1 से 10 सेकंड के बीच तक का ये पॉज हो सकता है जहां आप बिल्कुल भी ऑक्सीजन नहीं ले रहे होते हैं। इस पॉज में कोई साउंड नहीं होता है और इस पॉज के तुरंत बाद आप अचानक से उठ जाते हैं, क्योंकि आपके माइंड को सिग्नल मिलता है कि आपके शरीर में ऑक्सीजन नहीं जा रही है और अब आपको ब्रीदिंग करना है। तो आपका जो माइंड होता है वो शरीर को इमरजेंसी सिग्नल भेजता है, जिसके बाद आप अचानक से उठ जाते हैं। तो ये जो एक पॉज है यही एक बहुत इंपॉर्टेंट साइन होता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का। खर्राटों का कारण कुछ और है तो ये पॉज नहीं आएगा। अगर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के खर्राटे हैं तो ये पॉज मिलता है। इसी पॉज के आधार पर ये डिसाइड किया जाता है कि आपको कौन से ग्रेड का स्लीप एपनिया है, माइल्ड, मॉडरेट या सीवियर, और उसी के बेसिस पे डिसाइड किया जाता है कि आपको क्या ट्रीटमेंट देना है। तो आपके खर्राटे आपको बहुत कुछ बताना चाहते हैं, तो आप इस पर ध्यान दीजिए। अब अगर आपको खुद स्लीप एपनिया है तो आपको नहीं पता चलेगा कि आपको ये पॉज आ रहा है या नहीं आ रहा है। आपके जो आसपास लोग हैं वो ऑब्जर्व करेंगे कि आपको ये पॉज मिल रहा है, या आपके खर्राटे जब आपको आ रहे हैं तो ये पॉज आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको खर्राटे आते हैं तो आप कोशिश करिए कि लेफ़्ट साइड पे आप सोएं। जब हम लेफ़्ट साइड पे सोते हैं तो जो हमारी मसल्स रिलैक्स होके पीछे जाके हमारे जो एयर पैसेज है उससे पतला कर देती हैं, वो मसल्स पीछे ना जाके साइड में जाती हैं और हमारी जो एयर पैसेज की जो विड्थ है वो उतनी ही बने रहती है, वो नैरो नहीं होता है। तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के खर्राटों के साथ ही आपको कुछ साइंस भी देखने को मिलते हैं जो आपको बताते हैं कि ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के, एक तो आपको पॉज मिलेगा, दूसरा आपको जब आप सुबह उठेंगे तो आपको बहुत सिरदर्द रहेगा, आपको पूरे दिन टायर्डनेस रहेगी, आप किसी भी चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे, आपको पूरे दिन भर नींद आएगी, आप जब सुबह उठेंगे तो मुंह सूखा हुआ मिलेगा। तो ये सारे सिम्टम्स आपको मिलते हैं अगर आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है तो अपने खर्राटों पर तो गौर करना ही है, बाकी अपने जो सिम्टम्स हैं इन पर भी गौर करना है कि आपको अगर खर्राटे आते हैं तो क्या आपको मॉर्निंग में या पूरे दिन भर में ऐसे कोई साइंस आए हैं। अपने खर्राटों को ज़रूर चेक कराइए और उन पर ध्यान दीजिए। तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।